घूम गया था। हेलो, यहाँ असनावर तालाब है। असनावर अरे मैं सुबह से बाहर निकला हुआ हूँ यार घर से। सो रही थी वो तो जब मैं आता है ना। यार आवाज़ कैसे कम हो गई यार मोबाइल की? बढ़ा रहे। देखिए दोस्तों, आता हुआ ओह भाईजान, इधर इधर मेरी तरफ दोस्तों, आज बोट का एक्सपीरियंस लिया, मगर बोट में अच्छी फिशिंग नहीं होती है, तो बोट किनारे पे लगा के आप खड़े होके खेलें, ज़्यादा अच्छा रहेगा। ओके फ्रेंड्स।
शानदार साइज जाइंट कवर है दोस्तों, जाइंट। दोस्तों बोट से बहुत रिस्की काम है, लाइफ जैकेट वगैरह पहन के आप खेला करिए, कुछ भी हो सकता है। आसानी है बहुत है, आप बीच पानी में आ गए और आपने यहाँ पे, मेरी आवाज़ थोड़ी सी ख़राब हो रही है तो आप देखिए घास में लगता है इस टाइम पे, आप लोग घास के अंदर खेलिए। पर बीच पानी के अंदर अभी आपको कुछ नहीं मिलेगा, पानी बहुत गहरा है। तो शाम के टाइम ये निकलते हैं चरने के लिए। तो दोस्तों शाम होने को है, अब आज के हमारे 2 हो गए हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए दोस्तों, सब्सक्राइब करिए। ओके फ्रेंड्स।